Hello guys, आज हम करेंगे slime challenge. So before starting the video, subscribe my channel, press the notification bell, like this video and share this video. ये आज पहली बार मेरे चैलेंज में आई है, तो चलो हमें पहले चाहिए व्हाइट ग्लू. मुझे व्हाइट ग्लू नहीं चाहिए, पहले मुझे चाहिए क्लियर ग्लू. मैंने आपको बताया था ना स्लाइम कैसे बनानी है अपनी पिछली वीडियो में. अगर नहीं देखी हो तो देख लेना, आप भी बना पाओगे. नहीं जीतूंगी, सबको पता है ना. हम पहले स्लाइम बनाएंगे, फिर हम कुछ करें, फिर हम करेंगे कुछ चैलेंजेस जो यहाँ पे है. चलो मैं तो अपनी ग्लू डाल दिया, चम्मच शेक हो गया. वो ये पक्का हारने वाला है, इतने बड़े वाले बनाया तो मैं तो छोटे से बताऊंगी. देखो अभी पूरी 3 स्पून डाल दी है ग्लू, आप 2 स्पून भी डाल सकते हैं. ओके, जितनी आपको बनानी है उसके हिसाब से डालिए. यस, क्योंकि हमें जितनी बनानी है हम उसके हिसाब से ही डाल रहे हैं. मैंने तो डाली बस थोड़ी सी क्लियर ग्लू. मैं आपको बताऊंगी नहीं, क्योंकि जिन्होंने मेरी वीडियो देख ली है उनको पहले से ही पता है व्हाट इज द सबसे अच्छी ट्राई बनी थी ना मेरी. तो चलो मेरे को भी थोड़ी सी क्लियर ग्लू दे दो. और मुझको व्हाइट ग्लू चाहिए. नहीं मेरे को भी व्हाइट ग्लू चाहिए. मेरे को 3 स्पून ज्यादा है, इसलिए तो मैं दूसरी यूज कर लूंगा, कोई फर्क नहीं पड़ता. इस पे ऐसे ले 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 कोई बात नहीं. आ रही. हाँ तो इस ग्लू में ऐसी आवाज आती है जैसे अजीब सी आवाज आती है बड़ी. तो गाइस मेरी तो वो रेडी होने वाला है. मैं तो 3 स्पून ही डालूंगा क्योंकि मेरे को बड़ी ज्यादा बनानी है. ओह माय गॉड, थोड़े थोड़े छोटे बाउल में बनेगी, मेरी बहन के पास है. हाँ छोटे बाउल में ज्यादा ठीक बच जाएगी. तो बहुत सारी बनाऊंगी, छोटे बाउल में बहुत सारी बन जाएगी. उतनी बनेगी जितनी इस बार बनी थी. इसका तो कुछ बन ही नहीं रहा, बेचारा बार बार डाले जा. पर इसका थोड़ा सा छोटा है. अगर आपको इसका भी यूज करना है, इसका भी बहुत ही छोटा सा है. आपको 3 स्पून जितनी भी आपको स्लाइम बनाना है उसके हिसाब से हमको 3 स्पून के हिसाब से. चलो मैं तो 4 स्पून ही खेल देता हूँ. 4 स्पून. हाँ तो इसे 4 स्पून ग्लू डालिए. अब ये 4 स्पून देखो गाइस चपाती जैसा बन गया है. Oh my God. अब ये इसके अंदर साइन एक्टिवेटर डालेगा 2 स्पून. हाँ 2 स्पून. मैं 3 स्पून भी डाल सकता हूँ. हाँ जितनी आपको बनानी है उसके हिसाब से. अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा वाटर ऐड कर दूँ. अब मेरी ग्लू तो खत्म भी हो जाएगी जल्दी. Oh my God, टेबल पे भी गिर गया, पर कोई बात नहीं. ये थोड़ी पानी जैसी ग्लू लग रही है मुझे. इसको इधर ही रख के रहता हूँ, इतने में कैप बंद कर देता हूँ. तो इसके बाद स्लाइम एक्टिवेटर बनाएगा. वैसे को टिश्यू पेपर रखना चाहिए था. टिश्यू पेपर से आपको गंदा भी नहीं होगा. हाँ. अब हम आपको मिलेंगे अपनी स्लाइम बनाने के बाद. चलो फिर चैलेंजेस में मिलेंगे सीधा. तो गाइस बन चुकी है हमारी स्लाइम. मेरा तरीका तो आपको पता ही होगा अगर आपने मेरी वीडियो देखी होगी तो. अगर नहीं देखी तो जल्दी मेरी इस लड़की से ज्यादा बनी है, देखी है. कोई बात नहीं. और एमी का तो सिंपल सा था. उसे 3 स्पून ग्लू डाली और 2 स्पून स्लाइम एक्टिवेटर डाला और उसकी बन गई. तो इसे मुझको दे दो. मुझको लेनी है बस थोड़ी सी. ओके तो अब हम स्टिकी ज्यादा अच्छी होती है. मुझे चाहिए थी स्टिकी पर मेरी स्टिकी नहीं बन पाई. तो अब हम लेंगे स्टोन पेपर सीजर करते हैं जो जीता. स्टोन पेपर सीजर. स्टोन पेपर सीजर. क्या कर स्टोन पेपर सीजर. मेरी गाइस ये ट्रायल था. ये बहुत ही गंदी. स्टोन पेपर सीजर. ये चीटिंग थी पर कोई बात नहीं. उठा ले तू, पहले उठा ले. ये हमारी चिट नहीं है. नहीं हो
तो उठा ले। इसमें रीड नहीं किया दे सकते हैं, बंद हो रखी है। क्या फोन डालो अपनी बेचारी स्लाइम पे। थोड़ा सा डालना है। तो इसमें से एक उठा के इसको भी लगा दो, जिससे निशान ही रहे कि इसने लगाया था। बेचारे ने गलत पर्ची उठा ली गलती से। Oh my God, I wanted tissue paper. तो बात मैं साफ कर देती हूँ, ये ले। तो अब मेरी बारी है। मैं गाइस मेरे से दाढ़ी की खुशबू आ रही है। हाँ, अब मैं अपनी चिट उठाती हूँ। गाइस आप उठा ली है। अब वो कहते हैं चिट। मेरी चिट अरे खोली। मेरे है एड स्टार्स। एक अच्छा आ गया, गंदा आ गया। ये वाले स्टार्स ऐड करती हूँ, बट फिर भी अभी स्टिकी ज्यादा अच्छी रहेगी। अभी अच्छी स्टिकी रहेगी। अरे यार कुछ ज्यादा ही डाल दिया, बहुत ही वो बन जाए फिर। कोई बात नहीं, अच्छी स्टिकी रहेगी। स्टिकी रहेगी, स्टिकी रहेगी ये। तो बात नहीं, मैं तो यही खोल रहा था। मैं उल्टी साइड से खोले जा रही हूँ, पता नहीं क्यों। मैं अपनी स्लाइम लेता हूँ। ओह माय गॉड। ओके, तो मैं इसमें थोड़े से स्टार्स डाल देती हूँ। ओह मेरी स्लाइम कितनी क्यूट लग रही है। गाइस मेरे को हाथ धोने पड़ेंगे, तो क्या मेरी बहन मेरी वीडियो स्टॉप कर सकती है? बस चुन्ना सा ब्रेक, बस चुन्ना सा। ओके, तू स्टॉप कर दे या फिर रुक जा। क्या हाल कर दिया, मुझे भी क्लीन करने में जा रहा है। तो हम लोग आ गए हैं, इसको डालने में बहुत देर लगी। तो मैं अभी तक स्टार्स ही डाल रही थी। तो उठा अपनी चिट। ओके, मेरी चिट है दे। एड ग्लिटर बड़ा मजेदार है। वैसे इसमें ग्लिटर कौन सा है ये देता हूँ, मेरे को पता है। मैं इतना पागल होने का क्यों करता हूँ? ये रहा, ये दोनों ग्लिटर्स है। ये तो ऐड कर सकते हैं। तो उसको अपनी चिट तो दिखा दे। देखो एड ग्लिटर। मेरी चिट पता नहीं कहाँ खो गई। मैं तो सारा ही कर दिया होगा। रखते हैं इसको यहाँ पे। मैं ये भी कर देता हूँ थोड़ा सा। मैं तो अभी तक अपने स्टार डेकोरेशन में हूँ, क्योंकि बहुत ही अच्छे लग रहे हैं मेरी ये चीजें। चलो कोई बात नहीं, तो निकलता ही नहीं है। लगाई देखो, अब खुद देखो, ये इतना बच्चा होगा, बच्चा नहीं बड़ा। वो इतना सारा डाल दिया, थोड़ा सा डालता यार। तेरे तू ये चाहती है कि मेरा गंदा बने? हाँ, चाहती तो हूँ कि मैं जीतू। वैसे भी मुझे ही जिताएंगे सब, है ना? जिताओगे ना गाइस? मेरे को जिताना, और इससे बदला लेके नहीं लाइक करना। ओ हम दो है, सॉरी, 2 लाख के लाइक करना। नाउ इस वीडियो पे टारगेट रखेंगे हम 300 लाइक, नॉट मोर। गाइस आपकी मर्जी, आप जितना भी कर देना, पर करना जरूर। हाँ, जिससे कि हमारी वीडियोस आती रहे, और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर देना, जिससे आपको हमारी हर वीडियो को पता चले। हाँ, ये तो अब मेरी बारी है। अब मेरी बारी है। तो ये चिटनी मैंने खोली नहीं है, ये उठाते हैं यार। तुम तो इसमें है वो, मैंने अपनी एड स्टार्स वापस इसमें रख दी थी, तो गलती। तो इसमें है ये, तो मैं अपनी फोन भी यहाँ पे रख रखी है, वापस रखो। अब है एड बॉल्स एंड डेकोरेटेड। मुझे इसमें बॉल्स डालनी है। वेयर द बॉल? ये डालते हैं यार। काश मेरा यार मेरे को कलर आ जाए, मैं कलर डालना चाहती हूँ। ये डाला है ग्लो पाउडर। ग्लो पाउडर अभी आएगा। ये चीटिंग है। चल उठा अपना, डाला नहीं है ना अभी। एड फूड करो। ओह शिट, ओ नहीं यार, हमें तो तेरा पूरा हुआ यार।
गाइस मैंने बहुत ज्यादा डाल दिया है फूड कलर यार मुझे भी थोड़ा सा दे दिस दो इज बहुत गाइस। ये राउंड दोनों के लिए था क्योंकि हमारे पास एक एक्स्ट्रा चिटा था, ये राउंड दोनों के लिए था। ये जीत गए जीत गए जीत गए जीत गए। तो आपकी वाइट भी अच्छी लगती है। अब इसको मिक्स करने में थोड़ा टाइम लगेगा। इतने मैं उठा लेती हूँ गाइस और हम काटते हैं। नहीं नहीं मैंने इसको खोला ही नहीं है। मैं इसको ओके देखते हैं। शो योर स्लाइम टू एवरीवन एंड ऐड ग्लो पाउडर। वाह ये देखो मेरी स्लाइम ऐसी लग रही है और अभी मैं ग्लो पाउडर डालूंगी तो ग्लो पाउडर के तो मुझे वो चाहिए, फिर इसमें फूड कलर डालना पड़ेगा। तो तो गाइस मुझे फूड कलर डालना पड़ेगा। नहीं नहीं सॉरी ओके ओके कोई बात नहीं ग्लो पाउडर ठीक है। हम ना एक वो कर रहे हैं, हम एक ना वो कर रहे हैं। अगर एमी मुझे फूड कलर डालने देगा तो मैं उसको अपना ग्लो पाउडर डालने दूंगी। नहीं ओके मैं बाद में डालूंगा। हाँ चीटिंग। मैं चीटिंग का नाना हूँ। तो मैं इसको डालने के बाद तो मैंने ग्लो पाउडर के साथ थोड़ा सा कलर भी डाल दिया। ग्लो पाउडर बिल्कुल नहीं पता। हाँ तो मैंने थोड़ा सा फूड कलर भी डाल दिया। मैं थोड़ा सा फूड कलर भी डाल दिया क्योंकि उसके बिना फिर ग्लो पाउडर का कुछ पता ही नहीं चलता। बिल्कुल ठाकुर। Make bubble. You have to see. नो मैं देखा नहीं है वो नहीं देखा पर आपने बता दिया। कोई बात नहीं सॉरी गाइस मैंने देखा नहीं था क्योंकि पर इसके मुंह इसमें में तो इतनी प्रॉब्लम हो रही है इसलिए वो नहीं कर पाएगा। तो add balls and decorated. मेरा कुछ गिर गया था गाइस पर बॉल से शायद इस साइड की रेखाड़ी खत्म कर दी। नहीं की पर हम बॉल्स नहीं डाल दिया। डेकोरेट कैसे करूँगा? डेकोरेट भी तो बॉल्स डाल के ही करेगा। ये हाँ ये डाल देता हूँ ना मैं। लास्ट आप देख सकते हैं मेक बबल है मेरे पास तो आई वांट टू मेक ए बबल। तो मैं इसको नीचे गिर देती हूँ। फोम मेरे में आ गया तो फोम से मेरी ज्यादा बन गई थोड़ी सी। पाइप से करती हूँ पुरानी पाइप से होता इसको इसके अंदर डाल के थोड़ा सा कर देती हूँ। थोड़ा सा दर्द डाल दो यार कुछ मत कर इसके अंदर ये हो ही नहीं रही है। वैसे मेक बबल का आइडिया तो किसने दिया है तुम्हें? तेरा पूरा मैंने ग्लो बबल का आइडिया देखा मेरे पास पाइप पड़ी है तो मैंने प्लास्टिक हट गई। ओ ओ ये क्या कर दिया? झूठ बोल रहा है ये। कोई आके झूठ बोल रहा है ये। खाने में मजा ज्यादा अच्छा नहीं होता। ऑब्वियसली आपको पता है कोई प्लास्टिक खा जाएगा। ही इज लाइंग एंड यू नो लायर। ही इज अ लायर। ओ माय गॉड मेरी स्लाइम इसमें चिपक गई है क्या? तो ये क्या है चाहत दीदी? ये स्टार कैसे चला गया? स्टार मैंने जब तोड़ा था तो स्टार नहीं जा सकता था। हो सकता था स्टार चला गया। एक ही तो स्टार है वो भी निकल गया है। तो आप देख सकते हैं मेरी स्लाइम इसके मुकाबले देखो कितनी गंदी लग रही है इसकी। मेरी बहुत ही अच्छी लग रही है इतनी अच्छी। मैंने बहुत डाल दिया लगता है गाइस तो सारा ही डाल दो। यार तो सारा वो खत्म कर दिया। अब मैं क्या डालूंगी अपने में? ये है हमारा एवी कितना प्यारा। बस ऊपर है। सो आई थिंक 10 मिनट की वीडियो ज्यादा बन चुकी है मुझे लग रहा है। हाँ बन चुकी है गाइस। तो अब हम जल्दी से अपने जज को बुला लेते हैं। वो जज बताएगा हमारे उसको फूड कलर ज्यादा डालना था तो वो बहुत जज ज्यादा बताएगा डाल दिया है मैंने पर स्लाइम अच्छी है। आप लोग भी बता सकते हैं आपको किसकी स्लाइम अच्छी लगी। यस आप
आपके चाहते ही है। अब मेरी लगी होगी ऑब्वियसली, बिकॉज इससे तो बहुत ही गद्दी सी स्लाइड बता दी है कि बार बार फूड कलर पता नहीं उसमें क्यों ऐड किए जा रहा है, क्योंकि मेरी अच्छी बन रही है। एक बार गाइस हम देखें क्या ये सच्ची में वो ग्लो पाउडर काम किया जैसा देना करेगा, या फिर मैंने लगता है कम डाला है, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि ना इसे मैं एक बार टेस्ट कर लेती हूँ आपके सामने। अगर कम डाला होगा तो ग्लो पाउडर बहुत कम लगता है, चाहे ग्लो हो चाहे ना हो, नहीं डाल सकते। आप क्या लाइट बंद कर देते? I'm so excited, I'm so excited. लाइट तो बंद है, पंखा चला। Oh my god, oh my god. It's Not glow. like glowing. It's not glow. थोड़ा आपकी लाइट के पास आ जाते हैं तो थोड़ा सा दिख जाएगा। दिख नहीं रहे होंगे हम आपको। Glow not, it is not glowing. It is not glowing in dark. मेरे को लगा अंधेरे में ऐसे ग्लो हो जाएगी। नहीं हो रही, आप देख सकते हैं कुछ ग्लो नहीं हो रहा था, हमारा कुछ ग्लो नहीं हो रहा था। शायद ज्यादा डालना था तो मेरे को माफ करिएगा, मेरे को बताया इसने और उठा लिया है। कहाँ? वो पाउडर नीचे गिरा पड़ा है सारा। नहीं, वो उसका वो पूरा मतलब दियो नीचे गिरा है। दिखा कहाँ गिरा है। आई नहीं जो इसको देखे तो वो ऐसे काम करती रहती है गंदे गंदे। अब मैं इस पे ऐसे कुछ लगा देती हूँ। प्लीज इग्नोर द बैकग्राउंड वॉइस। मुझसे छीन के बहुत सारा ग्लो पाउडर पूरा का पूरा फिनिश करती है, तब हम देखते हैं किसकी स्लाइड ग्लो करते हैं, क्योंकि मेरी तो करेगी नहीं क्योंकि इसने सारा छीन लिया है मेरे से। यार चलो देख लेते, तुम्हारी भी कर सकती है। बिल्कुल पसंद नहीं यार मुझे, बहुत मेरी तो ग्लो कर नहीं रही है। कर रही है कर रही है। उनको कैमरे के सामने दिखाओ थोड़ा सा। नहीं इसके बाद मैंने फोम मिक्स किया था ना शायद, इसीलिए वो स्लाइड थोड़ी सी बेकार हो गई। ओह शिट, मेरा यार मैं ग्लो पाउडर बेखामे मैंने खर्च कर दिया इस बेशरम लड़की की वजह से। हम तो लगता है मेरा वीडियो फूड कलर 20 मिनट्स की होने वाली है। हाँ होने वाली है, तो हमें वीडियो को एंड करना पड़ेगा। ये हमारी स्लाइड, जल्दी से जज को बुलाते हैं और जल्दी से वीडियो को एंड करते हैं। जा गया है, मुझे आता है स्लाइड अच्छी लगी, उल्लू बना रही हूँ मैं जल्दी। तो ये लो हमारा जज भी नहीं आ रहा है, क्योंकि आप लोग हमारे जज, तो आप जरूर बताएं किसकी स्लाइड अच्छी है, गर्ल और बॉय। अगर दोनों की स्लाइम। So guys, this was our slime challenge and this was also the last video of 2020. Now, my new video will come in 2021. It would be the first video of 2021. So bye, meet you in the next video.